जी अस्सलाम वालेकुम व्यूवर, KS गोट फार्मिंग एंड फीड पे आज हम आए हैं। यहाँ पे मुझे एक चीज़ बहुत अच्छी लगी है। एक मैं आपको मिसाला दिखा रहा हूँ इस वीडियो में। इसमें तकरीबन 20 से 25 अज्जा मिक्स करके ये मिसाला बनाया गया है स्पेशल बकरियों के लिए और बहुत सी बीमारियों के लिए ये बहुत मुफीद है। आप ज़रूर इनके साथ कांटेक्ट करें और ये बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। ये फ़र्स्ट टाइम लाहौर में अवेलेबल। आप इनके कांटेक्ट नंबर पे रब्ता कर सकते हैं जनाब। ये 0321425426 ये KS गोट फार्मिंग एंड फीड जनाब।